Hi guys, myself Soumya and I welcome you on this beautiful channel Need By A Word. But before starting this video, it's my request to all viewers, please like, share and subscribe my channel. I promise you I will give you the best content for boards and need. So today's topic is MCQs of Need 2019 Orisha paper of geology with solution. So without wasting time, let's get started. Question number first. Which of the following cell organelles is present in highest number in secretory cells? Secretory cells में कौन सी organelles highest number में present होती हैं? Options क्या हैं? Options are mitochondria, Golgi complex, endoplasmic reticulum and the lysosome. So answer is the Golgi complex. It is because in secretory cell, Golgi complex are the organelles which are present in the highest number. Next question. Non-membranous nucleoplasmic structure in nucleus are the site for active synthesis of. यहाँ पूछ रहे हैं non-membranous nucleoplasmic structure जो कि nucleus में present रहता है वो active synthesis करता है किसका? Options are protein synthesis, mRNA, rRNA and tRNA. तो answer is the rRNA because nucleus के अंदर सिर्फ nucleolus ही मिलता है. Nucleus के अंदर सिर्फ nucleolus and rRNA मिलता है because nucleolus जो होता है वो rRNA की synthesis करता है, इसलिए answer हो जाएगा rRNA. Next question. Which of the following nucleic acid is present in an organism having 70S ribosome? 70S ribosome जो हैं वो सिर्फ उसी organism में present होते हैं जो कि prokaryotic होता है, और prokaryotes का जो genetic material होता है जो उसके nucleic acid होते हैं वो double standard circular nucleus में present होते हैं. तो options का देख कर दे रखें. Options यहाँ पे हैं single standard DNA with protein coat, double standard circular DNA, double standard DNA enclosed in a nucleus membrane, double standard circular DNA with histone protein. तो इसका answer क्या है? इसका answer हो जाएगा B1 because prokaryotes के अंदर का जो nucleic acid होता है वो हमेशा double standard circular nucleic DNA के साथ में होता है जिसमें histones present नहीं होते हैं. Next question. After meiosis first, the resultant daughter cells have. Meiosis first के बाद में जो resultant daughter cells होती हैं उसके अंदर होता है क्या? Options are same amount of DNA as in the parent cell in S phase, twice the amount of DNA in comparison to haploid gamete, same amount of DNA in comparison to haploid gametes, four times the amount of DNA in comparison to the haploid cells. इसका आंसर क्या है? इसका आंसर B1 बिकॉज मियोसिस फर्स्ट के बाद में जो रिजल्टेंट डॉटर सेल्स होती है उनके अंदर जितना अमाउंट डीएनए का पेरेंट में था उससे डबल डॉटर सेल्स में आ जाता है. तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वाइस ही अमाउंट ऑफ डीएनए इन कंपेरिजन टू द हैप्लॉइड गैमेट. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गेनिक कंपाउंड इज द मेन कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ लेसिथिन? लेसिथिन जो है वो कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड से बना होता है? ऑप्शंस क्या हैं? ऑप्शंस यहाँ पे हैं एराकिडोनिक एसिड, फॉस्फोलिपिड, कोलेस्ट्रॉल एंड फॉस्फोप्रोटीन. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा फॉस्फोलिपिड बिकॉज लेसिथिन जो है वो एक तरीके का फॉस्फोलिपिड होता है जो कि बने होते हैं कोलाइन एंड इनोसाइटोल से. ये अगर बात करें कि कहाँ मिलता है तो ये जो लेसिथिन है ये ज़्यादातर जितनी भी लिविंग सेल्स हैं उनके सेल मेम्ब्रेन में एज अ मेजर कॉम्पोनेंट ये हमको देखने को मिल जाता है. नेक्स्ट क्वेश्चन. द मेन डिफरेंस बिटवीन एक्टिव एंड पैसिव ट्रांसपोर्ट अक्रॉस सेल मेम्ब्रेन इज? एक्टिव और पैसिव ट्रांसपोर्ट में क्या डिफरेंस है? ऑप्शंस क्या हैं यहाँ पे? पैसिव ट्रांसपोर्ट इज अ नॉन सेलेक्टिव वेयर एज एक्टिव ट्रांसपोर्ट इज सेलेक्टिव. पैसिव ट्रांसपोर्ट रिक्वायर ए कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट अक्रॉस ए बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन वेयर एज एक्टिव ट्रांसपोर्ट रिक्वायर एनर्जी टू मूव अ सॉल्यूट्स. पैसिव ट्रांसपोर्ट इज कन्फाइंड टू एनायनिक कैरियर प्रोटीन्स वेयर एज एक्टिव ट्रांसपोर्ट इज कन्फाइंड टू कैटायनिक चैनल प्रोटीन्स. एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑकर्स मोर रैपिडली देन पैसिव ट्रांसपोर्ट. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा B1. नेक्स्ट क्वेश्चन. मैसी आइटम्स गिवन इन कॉलम फर्स्ट एंड कॉलम सेकेंड एंड चूज द करेक्ट ऑप्शन.
यहाँ दे रखा है कुछ एंजाइम्स, कुछ सब्सटेंसेस को जो कि हमारी ह्यूमन बॉडी में मिलते हैं, और एक साइड रखा है यहाँ पे उनके फंक्शंस को. द फर्स्ट इज दी रेनिन. अब रेनिन क्या होता है? रेनिन जो है वो एक तरीके का मिल्क प्रोटीन है, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड वन. सेकेंड वन इज दी एंट्रोकाइनेज. एंट्रोकाइनेज जो है वो ऐसा एंजाइम है जो कि कन्वर्ट करता है ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ वन. थर्ड वन इज दी ऑक्सेंटिक सेल्स. ऑक्सेंटिक सेल्स जो हैं वो विटामिन B12 की प्रेजेंस में बनती हैं, एंड फैक्टोज, फैक्टोज जो है वो फैटी लिपिड ट्रांसफर करता है. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा D1, बिकॉज यहाँ पे जो फर्स्ट का आंसर थर्ड है, सेकेंड का आंसर फोर्थ है, थर्ड का आंसर फर्स्ट है, एंड फोर्थ का आंसर सेकेंड है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वाशिकोर डिसीज इज ड्यू टू. क्वाशिकोर डिसीज जो कि एक प्रोटीन से रिलेटेड डिसीज है, ये होती है किसकी वजह से? ऑप्शंस आर सिमल्टेनसली डिफिशियंसी ऑफ प्रोटीन्स एंड फैट, सिमल्टेनसली डिफिशियंसी ऑफ प्रोटीन एंड कैलोरीज, डिफिशियंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन डेफिशिएंसी नॉट एकम्पेल्ड बाय कैलोरी डेफिशिएंसी. इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा D1, प्रोटीन डेफिशिएंसी नॉट एकम्पेल्ड बाय कैलोरी डेफिशिएंसी. जब बॉडी में प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है उसे कहा जाता है क्वाशिकोर डिसीज, और ये मोस्टली 1 to 5 ईयर्स के बच्चों में दिख जाती है, मोस्टली एडल्ट्स में बहुत ही कम मिलती है. नेक्स्ट क्वेश्चन. सेलेक्ट द करेक्ट ऑक्यूरेंस सिक्वेंस इवेंट्स. यहाँ पे जो इवेंट्स हैं वो दिए गए हैं प्रियर टू फर्टिलाइजेशन. फर्टिलाइजेशन के टाइम पे क्या क्या इवेंट्स चलते हैं वो यहाँ पे सीक्वेंस में दिए गए हैं, और हमें यहाँ पे उनकी जो करेक्ट सीक्वेंस है उसे चूज़ करना है. तो पढ़ते हैं ऑप्शंस को. फर्स्ट ऑप्शन इज गैमेटोजेनेसिस टू गैमेट ट्रांसफर, देन सिनगैमी, सिनगैमी टू जायगोट, जायगोट टू सेल डिवीजन, सेल डिवीजन टू सेल डिफ्रेंसिएशन, देन ऑर्गेनोजेनेसिस. सेकेंड वन क्या है यहाँ पे? गैमेटोजेनेसिस टू गैमेट ट्रांसफर, सिनगैमी, जायगोट, जायगोट टू सेल डिवीजन, सेल डिवीजन टू ऑर्गेनोजेनेसिस, देन सेल डिफरेंशिएशन. गैमेटोजेनेसिस टू सिनगैमी, सिनगैमी टू गैमेट ट्रांसफर, गैमेट ट्रांसफर टू जायगोट, जायगोट टू सेल डिवीजन, एंड देन सेल डिफरेंशिएशन एंड ऑर्गेनोजेनेसिस. लास्ट वन क्या है? गैमेटोजेनेसिस टू गैमेट ट्रांसफर, सिनगैमी, देन जायगोट, सेल डिफरेंशिएशन, सेल डिवीजन, एंड देन ऑर्गेनोजेनेसिस. तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि फर्टिलाइजेशन कैसे होता है, तो सबसे पहले बॉडी में गैमेट्स का फॉर्मेशन होता है. सबसे पहले डिफरेंट डिफरेंट बॉडीज में डिफरेंट डिफरेंट गैमेट्स जो बनते हैं उनका फॉर्मेशन होता है, इसे कहा जाता है गैमेटोजेनेसिस. फिर उसके बाद में गैमेट्स का ट्रांसफ़र होता है. जैसे मेल गैमेट जो है वो फीमेल की बॉडी में जाता है, तो यहाँ पे मेल गैमेट जो है उसका ट्रांसफ़र होता है फीमेल बॉडी में. जब मेल गैमेट फीमेल बॉडी में पहुँच जाता है तो उससे हो जाता है फर्टिलाइजेशन. और फर्टिलाइजेशन उसको बताते हैं जब मतलब मेल गैमेट जो है जब वो फीमेल की बॉडी बॉडी वाले फीमेल गैमेट से मतलब एग्स जब मिलता है तो उसे कहा जाता है सिनगैमी. और फर्टिलाइजेशन तब फर्टिलाइजेशन होता है. फर्टिलाइजेशन बाद में जब बनता है जायगोट, और जायगोट जब बन जाता है तो उसके अंदर चलता है सेल डिवीजन. सेल डिवीजन जो है जब वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के लाइक क्लीवेज होते हैं उसमें, लाइक होलोब्लास्टिक क्लीवेज जो कि मोस्टली मैमल्स में होता है. तो होलोब्लास्टिक क्लीवेज के बाद में उसमें सेल डिफरेंशिएशन होता है. जब सेल आपस में डिफरेंशिएट हो जाती है तो उससे बनता है पूरा एक ऑर्गन, और फिर ऑर्गन से बनते हैं और बहुत सारे ऑर्गन्स. मतलब जब एक ऑर्गन बन जाएगा तो ऑर्गन से बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम्स भी बन जाएंगे, जिसको हम बोलते हैं ऑर्गेनोजेनेसिस. आंसर इज दी फर्स्ट वन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. Which of the following hormone is responsible for both milk ejection reflex and fetal ejection reflex? So, कौन सा हार्मोन है जो कि बेबी होने के बाद में मिल्क का इजेक्शन करता है मैमरी ग्लैंड से, एंड और डिलीवरी के टाइम पे फॉइटल इजेक्शन रिफ्लेक्स करता है? ऑप्शन क्या है? ऑप्शन रखे यहाँ पे ईस्ट्रोजन, प्रोलैक्टिन, ऑक्सीटोसिन एंड फ्लेक्सिन. आंसर इज दी ऑक्सीटोसिन. नेक्स्ट क्वेश्चन. No new follicles develop in the luteal phase of the menstrual cycle because menstrual cycle की luteal phase में कोई भी नए follicles नहीं बनते हैं. क्यों? Because follicles do not remain in the ovary after ovulation. FSH level are high in the luteal phase. LH level are high in the luteal phase. Both FSH and LH levels are low in the luteal phase. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा D1, because ल्यूटियल फेज में FSH एंड LH लेवल दोनों ही लो रहते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन. इन ऑस्ट्रेलियन
Marsupials and placental mammals have evolved to share many similar characteristics. This type of evolution may be referred to as options. Kya options yahan pe hain? Adaptive radiation, divergent evolution, cyclic evolution and convergent evolution. Jiska answer kya hai? इसका आंसर हो जाएगा कन्वर्जेंट एवोल्यूशन. बिकॉज ये जो मैमल्स हैं इनका ऑर्गन भले ही अलग अलग है बट ये काफ़ी फंक्शंस आपस में सिमिलरली शो करते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉलम फर्स्ट में यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के सेक्स डोमिनेशन दे रखा है और हमें उनको मैच करना है उनके पर्टिकुलर उस ऑर्गेनिज्म से या उस सिंड्रोम से. फर्स्ट में क्या है यहाँ पे, एक्स एक्स एंड एक्स ओ मेथड ऑफ सेक्स डोमिनेशन. तो एक्स एक्स एंड एक्स ओ टाइप कहाँ मिलता है? ऑप्शन है टर्नर सिंड्रोम, फीमेल हेट्रोगेमेटी, ग्रास हॉपर एंड फीमेल होमोगेमेटी. इसका आंसर हो जाएगा फीमेल ग्रास हॉपर. बिकॉज एक्स एक्स एंड एक्स ओ टाइप जो है वो ग्रास हॉपर मिलता है. बिकॉज ग्रास हॉपर में अगर हम देखें तो यहाँ पे एक्स ओ टाइप जो है वो फीमेल शो करता है एंड एक्स एक्स टाइप जो है वो फीमेल शो करती है. नेक्स्ट वन इज द एक्स एक्स एंड एक्स वाई मेथड ऑफ सेक्स डोमिनेशन. तो ऑप्शंस आर टर्नर सिंड्रोम, फीमेल हेट्रोगेमेटी, फीमेल होमोगेमेटी. तो इसका आंसर है फीमेल होमोगेमेटी. बिकॉज इस टाइप का जो सेक्स डोमिनेशन है वो ह्यूमंस में मिलता है. बिकॉज ह्यूमंस में ये जो एक्स एक्स टाइप है वो फीमेल शो करती है एंड एक्स वाई जो है मेल शो करता है. बिकॉज अगर यहाँ पे दोनों ही इसके जो क्रोमोसोम नंबर हैं, दोनों इसके जो पेयर हैं बिल्कुल सेम है, इसलिए इसे कहा जाता है फीमेल होमोगेमेटी. थर्ड वन क्या है, कार्योटाइप 45. तो कार्योटाइप 45 जो है वो होता है टर्नर सिंड्रोम केस में. यहाँ पे जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो 45 प्लस एक्स होता है. इतना होता है 45 प्लस एक्स ओ होता है. यहाँ पे एक जो क्रोमोसोम होता है वो एब्सेंट होता है. तो इसका आंसर हो जाएगा टर्नर सिंड्रोम. लास्ट वन इज द जेड डब्ल्यू जेड जेड मेथड ऑफ सेक्स डोमिनेशन. तो ये शो करता है फीमेल हेट्रोगेमेटी को और इस टाइप का हमको मिलता है बर्ड्स में. बर्ड्स में जो मेल होते हैं वो हेट्रोगेमेटी शो करती हैं और जो फीमेल्स होती हैं वो होमोगेमेटी शो करती हैं. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी वन. बिकॉज फर्स्ट का यहाँ पे थर्ड था, टू का फोर्थ था, थर्ड का फर्स्ट था एंड फोर्थ का सेकेंड था. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट विल बी द सीक्वेंस ऑफ एमआरएनए प्रोड्यूस्ड बाय द फॉलोइंग स्ट्रेच ऑफ डीएनए. तो यहाँ पूछ रहे हैं एमआरएनए की सीक्वेंस क्या होगी अगर हम इस पर्टिकुलर डीएनए स्ट्रेच को देखें. ऑप्शंस क्या है यहाँ पे, ऑप्शंस है 3-AUGCAUGGCU. ये सब मतलब इस तरीके के बेस के पेयर दिए गए हैं और हमें यहाँ बताना है कि कौन सा कोडिंग स्ट्रैंड सही है एमआरएनए के लिए. तो पहला यहाँ पे दे रखा है टेम्पलेट स्ट्रैंड को, दूसरा यहाँ पे है कोडिंग स्ट्रैंड. तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर हो जाएगा बी वन. बिकॉज अगर हम यहाँ पे देखते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड को तो ये 3-5 है और इसके जस्ट अपोजिट होता है कोडिंग स्ट्रैंड, तो ये हो जाएगा 5-3. अब यहाँ पे अगर स्टार्टिंग के बेस पेयर देखें, यहाँ पे दे रखा है ए टी जी, तो इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा यू ए सी. बिकॉज यहाँ पे हम कोट कर रहे हैं एम आई एन के लिए, तो इसलिए यहाँ पे इस तरीके के बेस पेयर जो हैं वो उस तरीके से आगे भी प्रेजेंट होंगे, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी वन. नॉट नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग इनब्रीडिंग. ऑप्शंस क्या है यहाँ पे, इनब्रीडिंग हेल्प्स इन द एलिमिनेशन ऑफ डेलेस्ट्रियस एलील्स फ्रॉम द पॉपुलेशन. इनब्रीडिंग इज नेसेसरी टू इवॉल्व ए प्योर लाइन इन एनी एनिमल. Continued inbreeding reduces fertilization and leads to inbreeding depression. Inbreeding depression cannot be overcome by the outcrossing. तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर डी वन. अगर बाई चांस कोई पर्टिकुलर स्पीसीज में इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो जाता है तो उसको हम ओवरकम कर सकते हैं बाई डूइंग दी आउटक्रॉसिंग, इसलिए आंसर रॉन्ग है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, A biocontrol agent to be a part of an integrated pest management should be. Options are species specific, symbiotic, free living and broad spectrum, narrow spectrum and symbiotic. Species specific and inactive on non-target organism. इसका आंसर होना चाहिए, इसका आंसर होना चाहिए species specific and inactive on non-target organism. Next question, मेज इवॉल्विंग एंजाइम्स विद देयर फंक्शन. अब यहाँ पे कॉलम फर्स्ट में एंजाइम्स रखा है, कॉलम सेकेंड में उनके फंक्शंस को मैसेज किया गया है और हमें यहाँ पे सही जो एंजाइम्स हैं उनके फंक्शंस से इनको मैच कराना है. तो फर्स्ट एंजाइम क्या है, फर्स्ट एंजाइम इज रेस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियस. तो अब रेस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियस का वर्क क्या होता है, तो इसका वर्क होता है डीएनए को कट करना स्पेसिफिक पोजिशन पे. तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड वन.
कर्स डीएनए एट स्पेसिफिक पोजीशन. सेकेंड वन क्या है, रेस्ट्रिक्शन एक्सो न्यूक्लियस. अब इसका वर्क क्या होता है, तो रेस्ट्रिक्शन एक्सो न्यूक्लियस का वर्क होता है न्यूक्लियोटाइड्स को रिमूव करना. तो इसका आंसर जाएगा रिमूव्स न्यूक्लियोटाइड्स फ्रॉम द एंड्स ऑफ डीएनए. थर्ड वन इज द डीएनए लाइगेज का वर्क होता है जॉइनिंग का, तो आंसर इज द फर्स्ट वन, जॉइंट्स द डीएनए फ्रेगमेंट्स. फोर्थ वन इज द टेक पॉलीमरेज, तो ये जो है वो प्राइमर्स को एक्सटेंड करता है. तो इसका आंसर जाएगा एक्सटेंड द प्राइमर्स ऑन जीनोमिक डीएनए टेम्पलेट. तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर जाएगा बी वन, बिकॉज यहाँ पे फर्स्ट का थर्ड है, सेकेंड का फोर्थ है, थर्ड का फर्स्ट एंड फोर्थ का सेकेंड है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, टू एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस जीन्स ऑन वेक्टर PBR 332 आर फॉर. ऑप्शंस आर एम्पीसिलिन एंड टेट्रासिलिन, एम्फीसिलिन एंड क्लोरोफेनिकोल, क्लोरोफेनिकोल एंड टेट्रासिलिन, टेट्रासिलिन एंड केनामाइसिन. तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर हो जाएगा ए वन, बिकॉज दो एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस जीन जो हैं वो होते हैं एम्फीसिलिन एंड टेट्रासिलिन, जो कि PBR 332 में प्रेजेंट होते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सप्लोइटेशन ऑफ बायो सोर्सेज ऑफ ए नेशन बाय मल्टीनेशनल कंपनीज विदाउट ऑथराइजेशन फ्रॉम द कंसर्न कंट्री इज रिफर्ड टू एज. ऑप्शंस आर बायो वेपन, बायो पायरेसी, बायो एथिक्स एंड बायो वॉर. इसका आंसर रहेगा बायो पायरेसी. जैसे मान लो कोई फॉरेनर आते हैं और इंडिया की पर्टिकुलर कोई भी जब वीट की कोई भी स्पीसीज है उसको चुरा के ले जाते हैं और फिर अपने यहाँ जाकर उसे कल्टीवेशन करते हैं बिना किसी मतलब कंसर्नड ऑथराइजेशन के, बिना किसी हक के, बिना किसी डॉक्यूमेंट के, वो जाके अपने यहाँ पर कल्टीवेशन करते हैं और ज़्यादा प्रॉफिट कमाते हैं, तो इसे कहा जाता है बायो पायरेसी. नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्निवोरस एनिमल्स लॉयंस एंड लियोपर्ड ऑक्यूपाई द सेम नाइके, बट लॉयंस प्रेडेट मोस्टली लार्ज एनिमल्स एंड लियोपर्ड टेक स्मॉलर वंस. दिस मैकेनिज्म ऑफ कंपटीशन रिफर्ड टू एज कैटास्ट्रोफिक डिस्प्लेसमेंट, एल्गोरिथम, रिसोर्स पार्टीशन एंड कंपटिटिव एक्सक्लूजन. जैसे कहा जाएगा रिसोर्स पार्टीशन, आंसर इज सी वन, बिकॉज यहाँ पे लॉयन ने और लियोपर्ड ने अपने फूड को अलग अलग यहाँ पे डिवाइड कर लिया है, इसलिए इसे कहा जाएगा रिसोर्स पार्टीशन. नेक्स्ट क्वेश्चन, डिक्लाइन इन द पॉपुलेशन ऑफ इंडियन नेटिव फिशेज ड्यू टू रिडक्शन ऑफ क्लेरियस गैरियपनस इन द रिवर जमुना कैन बी रिकॉग्नाइज्ड एज. ऑप्शंस आर कोएक्सटिंक्शन, हैबिटेट लॉस, ओवर एक्सप्लॉइटेशन एंड एलियन स्पीसीज इन्वेजिनेशन. इसका आंसर जाएगा एलियन स्पीसीज इन्वेजिनेशन. नेक्स्ट क्वेश्चन, मैजी फ्लोविंग आर एन ए पॉलीमरेज विद देयर ट्रांसक्राइब प्रोडक्ट्स. अब एक तरफ यहाँ पे रखा है आर एन ए पॉलीमरेज को और एक तरफ है उनके ट्रांसक्राइब प्रोडक्ट्स जिनको मैच कराना है. तो फर्स्ट वन इज दी आर एन ए पॉलीमरेज फर्स्ट. तो आर एन ए पॉलीमरेज जो है वो ट्रांसक्राइब करता है किसे, तो ये ट्रांसक्राइब करता है आर आर एन ए को, जिसका आंसर जाएगा सेकेंड वन. सेकेंड क्या है, आर एन ए पॉलीमरेज सेकेंड. अब आर एन ए पॉलीमरेज सेकेंड जो क्या करता है, तो आर एन ए पॉलीमरेज सेकेंड जो है वो ट्रांसक्राइब करता है टी आर एन ए को. थर्ड वन इज दी आर एन ए थर्ड, तो इसका वर्क होता है एच एन आर एन ए को पॉलीमरेज करना, मतलब इसको ट्रांसक्राइब करना. तो इसका आंसर हो जाएगा सी वन, बिकॉज यहाँ पे फर्स्ट का सेकेंड है, सेकेंड का थर्ड है एंड थर्ड का फर्स्ट है. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए मैरिज बिटवीन मेल विद ब्लड ग्रुप ए एंड फीमेल विद ब्लड ग्रुप बी, दी प्रोजेनी हैड अदर ब्लड ग्रुप ए बी और बी, वॉट कुड बी द पॉसिबल जीनोटाइप ऑफ द पेरेंट्स. इसका आंसर क्या है, ऑप्शन हमने रखा है यहाँ पे आई ए मेल, आई बी फीमेल, आई ए ए मेल, आई बी बी फीमेल, आई ए ए मेल, आई बी फीमेल, आई ए मेल एंड आई बी फीमेल. तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे आई ए मेल एंड आई बी बी फीमेल. नेक्स्ट क्वेश्चन, ए पॉपुलेशन ऑफ ए स्पीसीज इन्वेड्स ए न्यू एरिया, विच ऑफ द फ्लोइंग कंडीशन विल लीड टू एडेप्टेटिव रेडिएशन. ऑप्शंस क्या है यहाँ पे, एरिया विद लार्ज नंबर ऑफ हैबिटेट्स हैविंग वेरी वेरी लो फूड सप्लाई, एरिया विद सिंगल टाइप ऑफ वैकेंट हैबिट्स, एरिया विद मैनी टाइप्स ऑफ वैकेंट हैबिट्स, एरिया विद मैनी हैबिट्स ऑक्यूपाइड बाई लार्ज नंबर ऑफ स्पीसीज. तो इसका आंसर हो जाएगा एरिया विद मैनी टाइप्स ऑफ वैकेंट हैबिटेट्स. एक ऐसा एरिया जहाँ पे बहुत टाइप की वैकेंट हैबिटेट्स मिलेंगी, वहाँ पे एडेप्टिव रेडिएशन होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन, आइडेंटिफाई ए बी सी इन द डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ द मैकेनिज्म ऑफ हार्मोन. तो ये एक सेल की मेम्ब्रेन यहाँ पे देख रहे हो आप,
और हमें लेबल करना है कि कौन सा हार्मोन यहाँ पे अपना मैकेनिज्म शो कर रहा है और इन पार्ट्स को लेबल करना है। तो फर्स्ट वन यदि ए, सेकेंड वन यदि बी एंड थर्ड वन इज सी। तो ए क्या है यहाँ पे, ए जो है वो प्रोटीन हार्मोन है बिकॉज वो सेल मेम्ब्रेन पे ही जो रिसेप्टर प्रेजेंट होता है उससे अटैच होता है, वो सेल मेम्ब्रेन अंदर नहीं जाता है। तो यहाँ से हम पहचान लेंगे कि अब ए जो है ये एक प्रोटीन हार्मोन है और बी वो रिसेप्टर है जिससे यहाँ पे ज्वाइंट हो रहा है, और जब ये ए बी से ज्वाइंट हो जाएगा तो उससे बनाएगा साइक्लिक एएमपी को। तो इसका आंसर रहेगा बी वन, बिकॉज ए यहाँ पे प्रोटीन हार्मोन है, बी रिसेप्टर है एंड सी जो है वो साइक्लिक एएमपी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ह्यूमंस हैव एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम दैट प्रोड्यूस एंटीबॉडीज टू न्यूट्रलाइज पैथोजेंस, स्टिल इननेट इम्यूनिटी सिस्टम इज प्रेजेंट एट द टाइम ऑफ बर्थ बिकॉज इट। ह्यूमंस के अंदर एक ह्यूमंस ने एक्वायर किया है ऑटो इम्यून सिस्टम जो कि एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करता है, उसके बाद भी जब बेबी की डिलीवरी होती है उसके बाद के टाइम पे भी उसके अंदर इननेट इम्यूनिटी क्यों होती है? तो ये जो इनर इम्यूनिटी होती है वो एक टाइप की नॉन स्पेसिफिक टाइप ऑफ डिफेंस होता है डेट इज प्रेजेंट एट द टाइम ऑफ बर्थ, जो कि बर्थ के टाइम पर प्रेजेंट रहती है, बिकॉज उसके अंदर नेचुरल किलर सेल्स होती हैं जो कि काम करती हैं फैगोसाइटोसिस का और डिस्ट्रॉय करती हैं माइक्रोऑर्गेनिज्म्स का। तो ऑप्शंस क्या हैं यहाँ पे, इज अ वेरी स्पेसिफिक एंड यूज डिफरेंट मैक्रोफेजेस, प्रोड्यूस मेमोरी सेल्स फॉर माउंटिंग फास्ट सेकेंडरी response, has natural killer cells which can phagocytose and destroy microbes, provides passive immunity. तो इसका आंसर आपको मिल गया होगा, इसका आंसर है सी वन, बिकॉज उसके अंदर नेचुरल किलर सेल्स प्रोड्यूस होती हैं प्रेजेंट होती हैं जो फैगोसाइटोसिस एंड माइक्रोब्स को डिस्ट्रॉय करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट। ऑप्शन क्या है यहाँ पे, एन एक्शन पोटेंशियल इन एन एक्सॉन डज नॉट मूव बैकवर्ड बिकॉज द सेगमेंट बिहाइंड इज इन ए रिफ्रैक्टरी फेज, डीपोलराइजेशन ऑफ हेयर सेल्स ऑफ कॉक्लिया रिजल्ट्स इन द ओपनिंग ऑफ मैकेनिकली गेटेड पोटेशियम आयन चैनल्स, डॉट्स आर वेरी सेंसिटिव एंड कॉन्ट्रीब्यूट टू डे लाइट विजन, इन द नी जर्क रिफ्लेक्स स्टिमुलस इज स्ट्रेचिंग ऑफ मसल एंड रिस्पॉन्स इन इट्स कंट्रेक्शन। तो इसका आंसर सी वन, बाकी जो स्टेटमेंट हैं लाइक ए बी डी बिल्कुल सही हैं, बट सी वाला जो स्टेटमेंट है रॉन्ग है। ऐसा क्यों है, इसलिए है बिकॉज यहाँ पर लिखा है कि नोट्स जो हैं बहुत ही सेंसिटिव होती हैं और ये डे लाइट विजन में हमें हेल्प करती हैं, जबकि ये बिल्कुल रॉन्ग है बिकॉज डॉट्स एंड कॉल्स जो होती हैं वो हमारी फोटो रिसेप्टर सेल्स होती हैं, जिसमें से डॉट्स जो होती हैं वो कॉन्टेन करती हैं एक पर्पल कलर का पिगमेंट जिसे कहा जाता है रॉप्सिन, क्योंकि यूजफुल होता है नाइट लाइट नाइट विजन में और इसको टॉपिक विजन में। सो आंसर इज दी सी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेज द फॉलोइंग जॉइंट्स विद द बोन इन्वॉल्वड। तो फर्स्ट कॉलम में दे रखा है यहाँ पे बोन्स को, मतलब जॉइंट्स को, और यहाँ दे रखा है उन बोन्स को। द फर्स्ट वन इज दी ग्लाइंडिंग जॉइंट। अब ग्लाइंडिंग जॉइंट कहाँ मिलता है, तो ग्लाइंडिंग जॉइंट जो है वो कहाँ मिलेगा आप पूछ रहे हैं, तो ग्लाइंडिंग जॉइंट जो है वो हमेशा कार्पल्स के बीच में प्रेजेंट होता है। कार्पल्स मतलब आपकी जो रिस्ट बोन्स होती हैं उन्हें एक साथ कहा जाता है कार्पल्स, तो कार्पल्स में प्रेजेंट होता है ग्लाइंडिंग जॉइंट। आंसर इज द थर्ड वन। सेकेंड वन इज द हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट जो होता है वो ह्यूमरस एंड अल्ना में प्रेजेंट होता है जो कि हमारे फोर लिम्स में प्रेजेंट होते हैं। आंसर इज द फोर्थ वन। थर्ड इज द पिवोट जॉइंट। पिवोट जॉइंट जो है वो प्रेजेंट होता है एटलस एंड एक्सेस के बीच में। सो आंसर इज द सेकेंड वन। फोर्थ इज द सिरल जॉइंट। ये कहाँ होता है, तो ये प्रेजेंट होता है कार्पल एंड मेटाकार्पल ऑफ द थंब। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर हो जाएगा ए वन, बिकॉज यहाँ पे फर्स्ट का थर्ड है, टू का यहाँ पे फोर्थ है, थर्ड का सेकेंड है एंड फोर्थ का फर्स्ट है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, विच आर द फॉलोइंग डिसीजेज इज एन ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। मीन्स कौन सी चीज़ ऐसी है जो कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर से होती है। ऑप्शन आर माइग्रेन ग्रेमिनिज्म, सेकेंड इज द अर्थराइटिस, थर्ड इज द ऑस्टियोपोरोसिस, फोर्थ इज द गाउट। इसका आंसर है माइग्रेन ग्रेमिनिज। अच्छा क्यों है, ऐसा इसलिए है बिकॉज ये जो माइग्रेन ग्रेमिनिज होती है ये एक तरीके की क्रॉनिक ऑटो इम्यून न्यूरोमस्कुलर है जो कि वीकनेस कर देती है स्केलेटन मसल्स में, और जब स्केलेटन मसल्स में वीकनेस आ जाएगी तो पर्टिकुलर जो मैन है या जब जो भी ह्यूमन बीइंग है वो चल नहीं पाएगा, तो इसलिए इसका आंसर आएगा ए वन। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन,
आर्टिफिशियल लाइट एक्सटेंडेड वर्क टाइम एंड रिड्यूस स्लीप टाइम डिस्टर्ब द एक्टिविटी ऑफ. जब आप देर रात तक आप जब पढ़ते हो आर्टिफिशियल लाइट में आपका फिर कुछ आप वर्क करते हो तो उससे आपका वर्क टाइम बढ़ जाता है और आपकी स्लीप टाइम जो है वो बहुत कम हो जाता है. तो जब ऐसा होता है तो किसकी एक्टिविटी डिस्टर्ब होती है? ऑप्शन है थायमस ग्लैंड, पीनियल ग्लैंड, एड्रेनल ग्लैंड एंड पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड. इसका आंसर जाएगा पीनियल ग्लैंड. ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है बिकॉज कि जो पीनियल ग्लैंड होता है वो एक पी शेप्ड का ग्लैंड होता है जो कि रिलीज करता है मेलाटोनिन को. अब व्हाट इज़ द वर्क ऑफ मेलाटोनिन? तो मेलाटोनिन का वर्क होता है कार्डियक रिदम को और रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स को हमारे कंट्रोल करना. अगर हम सही से अपना स्लीप टाइम नहीं लेंगे तो ये सब जो है इनका जो वर्किंग है वो डिस्टर्ब हो जाएगी. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग कंडीशन विल स्टिमुलेट पैराथायराइड ग्लैंड टू रिलीज पैराथायराइड हार्मोन? ऐसी कौन सी कंडीशन बनेंगी जिससे पैराथायराइड ग्लैंड जो है वो पैराथायराइड हार्मोन को सीक्रेट करेगा? ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे, फॉल इन एक्टिव विटामिन डी लेवल, फॉल इन ब्लड कैल्शियम लेवल, फॉल इन बोन कैल्शियम लेवल, राइज इन ब्लड कैल्शियम लेवल. तो इसका आंसर जाएगा फॉल इन ब्लड कैल्शियम लेवल. जब बॉडी के ब्लड में कैल्शियम लेवल कम हो जाता है तब ये जो पैराथायराइड ग्लैंड है वो कैल्शियम तब वो पैराथायराइड ग्लैंड पैरा हार्मोन का सीक्रेशन करता है ताकि ये ब्लड में कैल्शियम लेवल को मेंटेन कर सके. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए करेक्ट स्टेटमेंट? ऑप्शंस क्या हैं यहाँ पे, आईयूसीडी वंस इंसर्टेड नीड नॉट टू बी रिप्लेस्ड, आईयूसीडी आर जनरली इंसर्टेड बाय द यूजर हरसेल्फ, आईयूसीडी इंक्रीजेस फैगोसाइटोसिस ऑफ स्पर्म इन द यूट्रस, आईयूसीडी सप्रेस गैमेटोजेनेसिस. तो फर्स्ट याद रखा है कि आईयूसीडी वंस इंसर्टेड नीड नॉट टू बी रिप्लेस्ड बिल्कुल रॉन्ग है बिकॉज जो आईयूसीडीज होती हैं ये रिवर्सिबल होती हैं, इनको बाद में रिप्लेस करना चाहिए. सेकेंड बोल रहा है कि इसको हम जो भी यूज़र है वो खुद से इसको अपनी बॉडी में इंसर्ट कर सकता है, ये बिल्कुल रॉन्ग है बिकॉज आईयूसीडी जो है वो ऐसी डिवाइस है जिनको एक एक्सपर्ट नर्स और डॉक्टर ही सिर्फ इनको आपकी बॉडी में इंसर्ट कर सकता है. सेकेंड बोल रहा है मतलब ये जो सी वाला बोल रहा है यहाँ पे कि ये जो आईयूसीडी होती है वो स्पर्म की फैगोसाइटोसिस को बढ़ा देती हैं जो कि बिल्कुल सही ट्रीटमेंट है. लास्ट बोल रहा है कि आईयूसीडी जो है वो गैमेटोजेनेसिस को मतलब ओवम के फंक्शन को रोक देती हैं जो कि बिल्कुल रॉन्ग है. आईयूसीडी का वर्क होता है सिर्फ स्पर्म को मारना, स्पर्म को की फैगोसाइटोसिस करना. तो इसका आंसर हो जाएगा सी वन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज डज नॉट स्पेसिफिकली इफेक्ट रिप्रोडक्टिव ऑर्गन? ऐसी कौन सी डिजीज हैं जो कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को इफेक्ट नहीं करती हैं? ऑप्शंस आर जेनिटल वार्ट्स, हेपेटाइटिस बी, साइफिल्स, जेनिटल हर्प्स, एड्स एंड हेपेटाइटिस बी एंड क्लैमाइडियासिस एंड एड्स. इसका आंसर एड्स एंड हेपेटाइटिस बी बिकॉज एड्स जो हैं वो पर्टिकुलर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को हमारे इफेक्ट नहीं करती हैं, वो पूरे इम्यून सिस्टम को इफेक्ट करती हैं. अगर हम बात करें हेपेटाइटिस बी की तो ये इफेक्ट करती हैं हमारे लिवर को. नेक्स्ट क्वेश्चन, मैच द फॉलोइंग जेनरा विद देयर रिस्पेक्टिव फाइलम? तो इसमें रखा है जेनरास को और ये हैं इनके फाइलम. तो ऑफ्यूरा जो जीनस है किसका होता है? ऑप्शन आर मोलस्का, प्लेटी हेलमिंथसिस, एकाइनोडर्मेटा एंड सिंट्रेटा. इसका आंसर है एकाइनोडर्मेटा. सेकेंड वन इज द फाइसिलिया, इसका फाइलम होता है सिलेंट्रेटा. थर्ड वन इज द पिंक टाटा जो बिलोंग करता है मोलस्का से. नॉन लास्ट वन इज द प्लेनेरिया वो बिलोंग करता है प्लेटी हेलमिंथसिस से. तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा बी वन बिकॉज फर्स्ट का थर्ड है, सेकेंड का फोर्थ है, थर्ड का फर्स्ट एंड फोर्थ का सेकेंड है. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग एनिमल्स आर ट्रू सिलोमेट्स विद बायलेटरल सिमेट्री? ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जिनमें ट्रूली सिलोम प्रेजेंट होती है और जो बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं? ऑप्शंस आर एडल्ट एनाडॉर्म्स, एस्कल्मिंथसिस, प्लेटीहेलमिंथसिस एंड एनेलिड्स. तो इसका आंसर हो जाएगा एनेलिड्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, द कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर जनरली इन ए पेयर यूज फॉर आइडेंटिफिकेशन ऑफ एनिमल इन टैक्सोनॉमिक की आर रिफर्ड टू एज? ऑप्शन आर लेड, कपलेट, डबलेट एंड एल्टरनेट. तो दो जो पेयर प्रेजेंट होते हैं एक एनिमल की आइडेंटिफिकेशन के लिए उन्हें कहा जाता है कपलेट. नेक्स्ट क्वेश्चन,
मैच द फॉलोइंग सेल स्ट्रक्चर विद देयर कैरेक्टरिस्टिक फीचर। तो फर्स्ट कॉलम में रखा है हमने यहाँ पे जंक्शंस को और दूसरे में है इनके फंक्शंस। तो फर्स्ट वन इज द टाइट जंक्शन। अब टाइट जंक्शन का वर्क क्या होता है? टाइट जंक्शन जो होता है वो एज ए बैरियर, मतलब वो एक बैरियर की तरह काम करता है। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर थर्ड वन, स्टेबलाइज ए बैरियर टू प्रिवेंट लीकेज ऑफ फ्लूड अक्रॉस एपिथेलियल सेल्स। सेकेंड है एडरिंग जंक्शन। एडरिंग जो है वो नेबरिंग सेल्स के बीच में सीमेंट का काम करते हैं। सो आंसर द फर्स्ट वन, सीमेंट नेबरिंग सेल्स टुगेदर टू फॉर्म सीट। ये नेबरिंग सेल्स के बीच में सीमेंटिंग का काम करते हैं ताकि आराम से वर्क कर सकें। थर्ड वन इज गैप जंक्शन। तो गैप जंक्शन जो है ये काम करते हैं एज ए साइटोप्लाज्म चैनल्स का। तो आंसर इज फोर्थ वन, साइटोप्लाज्म चैनल्स टू फैसिलिटेट कम्युनिकेशन बिटवीन एडजेसेंट सेल्स। लास्ट वन इज सिनेप्टिकल जंक्शंस। इनका वर्क होता है इन्फॉर्मेशन को ट्रांसमिट कराना। सो आंसर इज द सेकंड वन, ट्रांसमिट इन्फॉर्मेशन थ्रू केमिकल टू अनदर सेल। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर हो जाएगा सी वन, बिकॉज यहाँ पे फर्स्ट का थर्ड है, सेकंड का फर्स्ट है, थर्ड का फोर्थ है एंड फोर्थ का सेकंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट फॉर कॉकरोच। ऑप्शन क्या है? कॉकरोच रिपीटेड मोसेक विजन विद लेस सेंसिटिविटी एंड मोर रिजोल्यूशन। ए मशरूम स्टिंग ग्लैंड इज प्रेजेंट इन द 6th to 7th एब्डोमिनल सेगमेंट ऑफ मेल कॉकरोच। ए पेयर ऑफ स्पोरोफिथिकाई इज प्रेजेंट इन द 6th सेगमेंट ऑफ मेल फीमेल कॉकरोच। फीमेल कॉकरोच प्रोड्यूस 16 ओवरीज इन द ओवरीज। तो ये जो बात करें बी की, सी की एंड डी की, तो तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, बट अगर फर्स्ट स्टेटमेंट है ये रॉन्ग है। तो इसका आंसर रहेगा ए वन, बिकॉज कॉकरोच जो है वो मौसम वजन तो एग्जिबिट करते हैं बट उनके अंदर सेंसिटिविटी ज़्यादा होती है और रिजोल्यूशन कम होता है, इसलिए वो शो करते हैं मौसम वजन। सो आंसर इज दी ए वन। और उनकी जो होती है आई, उसे कहा जाता है कंपाउंड आई, और उनकी हर एक कंपाउंड आई में 2000 ओमेस्टीडियम्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट्स। ऑप्शंस क्या हैं? एक्सपीरेशन ऑकर्स ड्यू टू एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स। इंट्रापल्मोनरी प्रेशर इज लोअर देन द एटमोस्फेरिक प्रेशर ड्यू इंस्पिरेशन। इंस्पिरेशन ऑकर्स व्हेन एटमोस्फेरिक प्रेशर इज लेस देन इंट्रापल्मोनरी प्रेशर। एक्सपीरेशन इज इनिशिएटेड ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, द मैक्सिमम वॉल्यूम ऑफ एयर ए पर्सन कैन ब्रीथ इन आफ्टर ए फोर्स्ड एक्सपीरेशन। फोर्स्ड एक्सपीरेशन के बाद में एक पर्सन कितनी एयर को वो अंदर इंस्पायर और ब्रीथ कर सकता है, उसे कहा जाता है? ऑप्शंस आर एक्सपीरेटरी कैपेसिटी, वाइटल कैपेसिटी, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी एंड टोटल लंग कैपेसिटी। तो इसे कहा जाता है वाइटल कैपेसिटी। आंसर इज ई बी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑल दी कॉम्पोनेंट्स ऑफ द मॉडल टिश्यू आर ऑटो एग्जिटेबल। जितने भी कॉम्पोनेंट्स होते हैं मॉडल टिश्यू के वो ऑटो एग्जिटेबल होते हैं। वाई डज दी एस ए नोड एक्ट एज ए नॉर्मल पेसमेकर। तो ये जो मॉडल टिश्यू होता है ये ऑटो एग्जिटेबल इसलिए होता है बिकॉज ये बिना किसी एक्सटर्नल स्टिमुलस के एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर लेता है, जबकि ऐसी पावर एस ए नोड पर नहीं होती है, इसलिए वो एक नॉर्मल पैसेंजर की तरह वर्क करता है। ऑप्शंस क्या है यहाँ पे? ऐसे नोड हैव द लोवेस्ट रेट ऑफ डिप्लोरेशन। ऐसे नोड इज द ओनली कंपोनेंट टू जनरेट द थ्रेशोल्ड पोटेंशियल। ओनली ऐसे नोड कैन कन्वे द एक्शन पोटेंशियल टू द अदर कंपोनेंट्स। ऐसे नोड हैज द हाईएस्ट रेट ऑफ डीपोलराइजेशन। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी वन, बिकॉज इसके अंदर सबसे हाईएस्ट रेट में डीपोलराइजेशन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए स्पेशलाइज नोडल टिश्यू एम्बेडेड इन द लोअर कॉर्नर ऑफ द रेड एट्रियम क्लोज टू एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम डिलेस द स्प्रेडिंग ऑफ इम्पल्स टू हार्ट एपेक्स फॉर अबाउट 0.1 सेकेंड। डिले अलाउज ऑप्शंस आर ब्लड टू एंटर ऑर्टा वेंट्रिकल स्ट्रीम टू कम्प्लीटली, डिले ब्लड टू एंटर पल्मोनरी आर्टरी, द एट्रिया टू एम्प्टी कम्प्लीटली। अगर कुछ टाइम के लिए जो इम्पल्स हैं, अगर इम्पल्स में थोड़ा सा भी डिले हो जाए
तो क्या हो जाएगा, अगर इम्पल्स में अगर जैसे स्पेस में नॉलेज इशू है क्योंकि प्रेजेंट रहता है राइट आर्शियम के लोअर कॉर्नर पे, अगर ये थोड़ा सा भी डिले कर देता है अपने फंक्शन में तो क्या हो जाएगा, तो उससे जो आर्ट्रियाज जो होती हैं वो पूरी कम्प्लीटली यहाँ पे एम्प्टी हो जाएंगी। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, D1। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेज फ्लोइंग पार्ट्स ऑफ नेफ्रॉन विद देयर फंक्शन। तो फर्स्ट में यहाँ पे रखा है नेफ्रॉन्स के पार्ट हैं, सेकेंड में इनके फंक्शंस हैं। फर्स्ट वन क्या है, फर्स्ट इज द डिसेंडिंग लिम ऑफ हैंडलेस लूप। तो डिसेंडिंग लिम ऑफ हैंडलेस लूप का वर्क होता है री एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर ओनली, आंसर सेकेंड वन। सेकेंड इज द प्रॉक्सिमल कॉन्वियल ट्यूब्यूल, इसका वर्क होता है आयंस का, वाटर का एंड ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स इन सब का री एब्जॉर्प्शन करना, इसका आंसर है D1। थर्ड इज द असेंडिंग लिम ऑफ हैंडलेस लूप। अब असेंडिंग लिम ऑफ हैंडलेस लूप का फंक्शन क्या होता है, तो इसका फंक्शन होता है साल्ट का एब्जॉर्प्शन करना, साल्ट का री एब्जॉर्प्शन करना, सिर्फ इसी का फंक्शन होता है किसका, असेंडिंग लिम्ब ऑफ हैंडलेस लूप का। लास्ट वन इज द डिस्टल कॉन्व्यूल ऑफ द ट्यूब्यूल, इसका वर्क होता है कंडीशनल री एब्जॉर्प्शन ऑफ सोडियम आयन एंड वाटर, सो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे B1, बिकॉज फर्स्ट का सेकेंड था, सेकेंड का फोर्थ था, थर्ड का फर्स्ट था एंड फोर्थ का थर्ड था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैज आइटम्स इन कॉलम फर्स्ट एंड विद दोज कॉलम सेकेंड। तो फर्स्ट में यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चर्स हैं और हमें उनका वर्क और उनकी पोजीशन बतानी है कि कहाँ पे मिलती हैं। तो पहली है पोडोसाइट्स, ऑप्शंस आर क्रिस्टलाइज ऑक्सीडेट्स, एनलिट्स, एम्फीऑक्सस एंड फिल्ट्रेशन सिल्ट्स। तो पोडोसाइट्स जो होती हैं वो हमको मिलती हैं फिल्ट्रेशन सिल्ट्स में, तो आंसर इज दी फोर्थ वन। सेकेंड वन इज दी प्रोटोनेफिडिया, ये हमको मिलती हैं कहाँ पे, एम्फीऑक्सस में। थर्ड इज दी नेफिडिया, ये कहाँ मिलती हैं, ये मिलती हैं एनिट्स में, आंसर इज सेकेंड वन। लास्ट इज दी रिजनल कैलकली, तो ये इस तरीके के क्रिस्टलाइज्ड ऑक्सीडेट्स होते हैं, आंसर इज दी फर्स्ट वन। इसका आंसर क्या है, इसका आंसर जाएगा C1, बिकॉज फर्स्ट का फोर्थ है, सेकेंड का थर्ड है, थर्ड का सेकेंड है एंड फोर्थ का फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग रिसेप्टर्स आर स्पेसिफिकली रिस्पॉन्सिबल फॉर मेंटेनेंस ऑफ बैलेंस ऑफ बॉडी एंड पॉस्चर। जैसे कौन से रिसेप्टर्स हैं जो कि बॉडी के पॉस्चर को एंड बॉडी के को बैलेंस करते हैं। ऑप्शंस आर बेसल मेम्ब्रेन, ऑटोलिथ्स, हेयर सेल्स एंड ऑर्गन ऑफ क्वालिटी, टेक्टोरियल मेम्ब्रेन एंड मैक्युला, क्रिस्टा एम्फिलरिस एंड मैक्युला। इसका आंसर है क्रिस्टा एम्फिलरिस एंड मैक्युला, बिकॉज इंटरनल ईयर में यहाँ पे क्रिस्टा एम्फिलरिस एंड मैक्युला जो हैं प्रेजेंट रहते हैं, जिनका मेन वर्क यही होता है बॉडी के पॉस्चर को और बॉडी के बैलेंस को मेंटेन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अगेंस्ट द रूल ऑफ ICBN। ऑप्शंस आर हैंड रिटन, साइंटिफिक नेम शुड बी अंडरलाइन, बिल्कुल सही है। एवरी स्पीसीज शुड हैव अ जेनेरिक नेम एंड स्पीसीज एपिथेट, बिल्कुल सही है। स्पेसिफिक नेम्स आर इन लैटिन शुड बी इटलाइज्ड, ये भी सही है। लास्ट क्या है, जेनेरिक एंड स्पीसीज नेम शुड बी रिटन स्टार्टिंग विद स्मॉल लेटर्स, बिल्कुल रॉन्ग है। ये इसलिए रॉन्ग है बिकॉज जो जेनरिक नेम होता है वो हमेशा कैपिटल में लिखा जाता है, उसके बाद में जो स्पीसीज नेम होता है वो हमेशा स्मॉल लेटर से स्टार्ट किया जाता है, इसलिए ये इसका आंसर है, आंसर इज दी D1। नेक्स्ट क्वेश्चन, द मेटाबॉलिक डिजीज इन कैटल इज कॉज्ड बाय एन ऑर्गेनिज्म विच हैज अ इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर, एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन, फ्री RNA विदाउट प्रोटीन कोड एंड फ्री RNA विदाउट प्रोटीन कोड। इसका आंसर है एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन। मेड काउ डिसीज जो कि केटल में होती है वो प्रियॉन से होती है, जिन्हें कहा जाता है एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन, मतलब जिनके अंदर एबनॉर्मल फोल्डेड प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, और इस डिसीज को कहा जाता है BSE, जो कि एक तरीके की क्रॉनिक डिसीज होती है केटल्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट। ऑप्शन के यहाँ पर लैकनिस डोंट ग्रो इन पॉलिश एरियाज, एल्गल कॉम्पोनेंट ऑफ लैकन इज कॉल्ड माइक्रोबायोंट, फंगल कॉम्पोनेंट ऑफ लैकन इज कॉल्ड फैगोबायोंट, लैकन्स आर नॉट गुड पॉल्यूशन इंडिकेटर, लैकन जो हैं वो वहाँ ग्रो नहीं करते हैं जहाँ पे पॉल्यूशन होता है, आंसर इज द फर्स्ट वन, लैकन डोंट ग्रो इन द पॉलिश एरियाज। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेज़ ऑर्गेनिज्म्स विद कॉलम फर्स्ट एंड कॉलम सेकेंड विद द हैबिटेट। तो पहले में देखा ऑर्गेनिज्म्स को, दूसरे में इनके हैबिटेट है जिसको मैच कराना है। फर्स्ट इज द हैलोफिल्स, हैलोफिल्स जो हैं वो रहते हैं मोस्ट सॉल्टी एरियाज, आंसर इज द फोर्थ वन। सेकेंड इज द थर्मोजेरोफिल्स,
थर्मो एजोफिल्स जो हैं वो हॉट स्प्रिंग्स में रहते हैं, आंसर इज फर्स्ट वन. थर्ड इज दी मिथेनोजेंस. मिथेनोजेंस जो हैं वो रेडीमेंट्स गट्स में रहते हैं, आंसर इज दी थर्ड वन. लास्ट इज दी साइनोबैक्टीरिया, ये रहते हैं एक्वाटिक इन्वायरमेंट में, आंसर इज सेकेंड वन. तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है ए वन, बिकॉज फर्स्ट का फोर्थ है, सेकेंड का फर्स्ट है, थर्ड का थर्ड है एंड फोर्थ का सेकेंड है. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन डायकॉट रूट वेस्कुलर कैम्बियम ऑरिजिनेट्स फ्रॉम. डायकॉट रूट में वेस्कुलर कैम्बियम कहाँ से बनता है. ऑप्शंस आर द टिश्यू लोकेटेड बिलो द फ्लोएम बंडल एंड ए पोर्शन ऑफ पेरिसाइकल टिश्यू अबव प्रोटोक्साइलम कॉर्टिकल रीजन पैनकाना बिटवीन एंडोडर्मिस एंड पेरिसाइकल इंट्राफेस्कुलर एंड इंटरफेस्कुलर टिश्यू इन द रिंग. इसका आंसर है टिश्यू लोकेटेड बिलो द फ्लोएम बंडल एंड ए पोर्शन ऑफ पेरिसाइकल टिश्यू अबव प्रोटोक्साइलम. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग शोज वर्ल्ड फाइलोटैक्सी. वर्ल्ड टाइप ऑफ फाइलोटैक्सी कौन शो करता है. फाइलोटैक्सी मतलब लीव्स का अरेंजमेंट कैसा है पर्टिकुलर प्लांट के स्टेम में, उसे कहा जाता है फाइलोटैक्सी. तो मस्टर्ड और चैन रोज जो है ये शो करते हैं अल्टरनेट फाइलोटैक्सी. अब आती है कलट्रोपिस की. कलट्रोपिस जो है ये शो करती है अपोजिट फाइलोटैक्सी. बचा है एल्सोनिया. एल्सोनिया शो करता है रोल टाइप ऑफ फाइलोटैक्सी. सो आंसर इज दी सी वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, रीजनरेशन ऑफ डैमेज ग्रोइंग ग्रास फॉलोइंग ग्रेजिंग इज लार्जली ड्यू टू. जब कोई भी एनिमल ग्रास खा लेता है, जब ग्रास की ग्रेजिंग हो जाती है उसके बाद तुरंत ही ग्रास जो है फिर से उगाती है, तो ये किसकी वजह से है. ऑप्शंस आर लेटरल मेरिस्टेम, एपिकल मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम एंड सेकेंडरी मेरिस्टेम. तो इसका आंसर है इंटरकैलरी मेरिस्टेम. नेक्स्ट क्वेश्चन, बाइकैपिलरी ओवरी विद ऑब्लिक्यूली प्लेस्ड सेप्टम इज सीन इन ऑप्शंस ऑफ ब्रैकिया एलॉय सोलेनम एंड सेसबेनिया. तो आंसर इज ई सोलेनम. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ एम्ब्रियो सैक इन एंजियोस्पर्म. एंजियोस्पर्म में कैसा एम्ब्रियो सैक मिलता है. ऑप्शंस आर टेट्रास्पोरिक विद वन मियोटिक स्टेज ऑफ डिवीजन, मोनोस्पोरिक विद थ्री सिक्वेंशियल मियोटिक डिवीजन्स, मोनोस्पोरिक विद टू सिक्वेंशियल मियोटिक डिवीजन, बाइस्पोरिक विद टू सिक्वेंशियल मियोटिक डिवीजन. इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है मोनोस्पोरिक विद थ्री सिक्वेंशियल मियोटिक डिवीजन. नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रॉम द फॉलोइंग आइडेंटिफाई द करेक्ट कॉम्बिनेशन ऑफ सर्टेन फीचर्स ऑफ जेनेटिक कोड. तो हमें बताना है यहाँ पे कौन से सही फीचर्स हैं जेनेटिक कोड के. फर्स्ट इज यूनिवर्सल नॉन एम्बिगस एंड ओवरलैपिंग, सेकेंड इज डिजेनरेट ओवरलैपिंग एंड कॉमलेस, थर्ड वन इज यूनिवर्सल एम्बिगस एंड डिजेनरेट, लास्ट वन इज डिजेनरेट नॉन ओवरलैपिंग एंड नॉन एम्बिगस. इसका आंसर है डिजेनरेट नॉन ओवरलैपिंग एंड नॉन एम्बिगस. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंटली प्रूव डेट डी एन ए इज सोल जेनेटिक मटेरियल इन बैक्टीरियोफेज. कौन से साइंटिस्ट ने ये प्रूव किया था कि बैक्टीरिया में डी एन ए ही उसका जेनेटिक मटेरियल होता है. ऑप्शन आर बदल टीटम, मेसेलिशन इंस्टॉल, हर्शियन चीज एंड जैकूब एंड मोना. इसका आंसर है हर्शे एंड चीज. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन इन यूकैरियोट्स द आरएनए पॉलीमरेज फर्स्ट ट्रांसक्राइब्स. ऑप्शंस आर एमआरएनए विद एडिशनल प्रोसेसिंग कैपिंग एंड टेलिंग, टीआरएनए, 5 एसआरआरएनए एंड एसएनआरएनएज, आरआरएनएज 28S80s एस एंड 5.8S, प्रिकर्सर ऑफ एमआरएनए एंड एसआरएनए. इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है आरआरएनए 28S एंड 18S एंड 5.8S. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन अ विंच जेनेटिक कंडीशन ईच सेल इन द इफेक्टेड पर्सन हैज 3 क्रोमोसोम्स, तो एक्स एक्स बाई, तो एक्स बाई जो है वो हमेशा हमको मिलते हैं क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम की कंडीशन में. तो आंसर इज द क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इनिशिएशन एंड टर्मिनेशन फैक्टर्स आर इन्वॉल्व्ड इन ट्रांसक्रिप्शन इन यूकैरियोट्स. जब यूकैरियोट्स में ट्रांसक्रिप्शन होता है, मतलब जब डीएनए की कॉपी होती है, तो कौन से इनिशिएशन एंड टर्मिनेशन फैक्टर्स होते हैं. आंसर्स आर अल्फा एंड गामा रिस्पेक्टिवली, अल्फा एंड गामा रिस्पेक्टिवली, बीटा एंड गामा रिस्पेक्टिवली, अल्फा एंड अल्फा. तो इसका आंसर क्या है, अल्फा एंड गामा रिस्पेक्टिवली. इसका आंसर क्या है, इसका आंसर जाएगा यहाँ पे ए वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट अबाउट द ओरिजिन एंड एवोल्यूशन ऑफ मैन. आंसर इज द एग्रीकल्चर की एक्रॉस 50,000 ईयर्स बैक
ड्राई पथेकल्स एंड पथेकल्स प्राइमेट्स एग्जिस्टिंग 15 मिलियन ईयर एगो वॉक लाइक मैन होमो हैबिलिस प्रोबेबली ईट मीट नियंडरथल मैन लिव्ड इन एशिया बिटवीन 1,00,000 to 40,000 ईयर्स बैक. इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है D1. नेक्स्ट क्वेश्चन, द प्रोडक्शन ऑफ गैमेट्स बाय द पेरेंट्स एंड द फॉर्मेशन ऑफ जायगोट एंड द F1 F2 प्लांट्स कैन बी अंडरस्टूड यूजिंग बाई डायग्राम प्रिमिट डायग्राम प्रिंट स्क्वायर एंड वेन डायग्राम. तो इसका आंसर है प्रिंट स्क्वायर. नेक्स्ट क्वेश्चन, मैजी कॉलम फर्स्ट विद कॉलम सेकेंड. तो पहले ने रखा है कुछ ऑर्गेनिज्म को, यहाँ पे उनके फंक्शंस हैं. तो फर्स्ट वन इज द गॉल्गी एपरेटस. इसका फंक्शन क्या है? इसका फंक्शन है फॉर्मेशन ऑफ ग्लाइको प्रोटीन्स एंड ग्लाइकोलिपिड. आंसर इज द थर्ड वन. सेकेंड इज द लाइसोसोम. इसका काम क्या है? इसका काम है डाइजेस्ट करना बायोमोलिक्यूल्स को. आंसर इज द फोर्थ वन. थर्ड इज द वैक्यूल्स. वैक्यूल्स का मतलब काम होता है ट्रैप करना वेस्ट को और एक्सक्रीटरी पार्ट्स को. आंसर इज सेकंड वन. लास्ट इज द राइबोसोम. राइबोसोम का वर्क होता है प्रोटीन का सिंथेसिस करना. आंसर इज द A1. नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोस्थेटिक ट्यूब्स डिफर फ्रॉम द कोएंजाइम इन दैट दे रिक्वायर मेटल आयंस फॉर द एक्टिविटी. दे आर टाइटली बाउंड टू एपोएंजाइम. Their association with the coenzyme is transient. They can serve as cofactors in number of enzyme catalyzed reaction. इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है B1. Because ये tightly bound रहते हैं apoenzyme से. Next question. Crossing over take place between which chromatids and in which stage of cell cycle? Options are non-sister chromatids of the non-homologous chromosome at zygote stage of prophase first, non-sister chromatids of homologous chromosome at paketin stage of prophase first, non-sister chromatids of homologous chromosome at zygote stage of prophase first, non-sister chromatids of a non-homologous chromosome at paketin stage of prophase first. Iska answer kya hai? Iska answer hai non-sister chromatids of homologous chromosome at paketin stage of prophase first. ये जो क्रॉसिंग ओवर है वो चलता है नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स में, जो कि होमोलॉगस क्रोमोसोम्स से होते हैं, जो कि चलता है पैकेटिन स्टेज में प्रोफेज फर्स्ट के. नेक्स्ट क्वेश्चन, रामाचंद्रन प्लॉट इज यूज्ड टू कन्फर्म द स्ट्रक्चर ऑफ. रामाचंद्रन प्लॉट को यूज़ किया गया था किसका स्ट्रक्चर कन्फर्म करने के लिए? ऑप्शन आर RNA, प्रोटीन, ट्राइग्लिसराइड्स एंड DNA. इसका आंसर है प्रोटीन. नेक्स्ट क्वेश्चन, Which of the following is not a feature of active transport of solutes in plant? Options are occurs against concentration gradient, non-selective, occurs through membrane, require ATP. Iska answer kya hai? Iska answer hai B1, non-selective. Next question, which of the following bacteria reduces nitrate in soil into nitrogen? Aisa kaun sa bacteria hai nitrate ko change kar deta hai nitrogen mein, jise kaha jata hai denitrification. Options are nitrobacter, nitrosomonas, nitrococcus and theobacillus. This answer is theobacillus. Theobacillus is a bacteria hai jo karta hai denitrification. Baaki jo bacteria hai wo karte hain nitrification. So answer is the C1. Next question, What will be the direction of flow of water when a plant cell is placed in a hypotonic solution? जब एक plant cell को hypotonic solution में रखा जाता है तो उसके अंदर water का flow कौन सी direction में होता है? Options are water will flow in both direction, water will flow out of cell, water will flow into the cell and no flow of water in any direction. So answer is that water will flow into the cell. Answer is the C1. Next question, Where is the respiratory electron transport system is located in plants? Plants में कहाँ पर ETS present होता है? Options are mitochondrial matrix, outer mitochondrial membrane, inner mitochondrial membrane and inner membrane space. Answer is inner mitochondrial membrane. Next question, In hash and select pathway, the primary CO2 receptor is? Options are oxalic acid, phosphoglycerolic acid, phosphoenolpyruvate and Rubisco. Answer क्या? इसका answer है phosphoenolpyruvate. Next question, removal of shoot tips is very useful technique to boost the production of the leaves. This is because gibberellin prevent bolting and are inactivated. Oxygen prevent leaf drop at early stages. Effect of oxygen is removed and growth of the leaves will be enhanced. And gibberellin's डेले सेंस ऑफ लीव्स. देखिए आप जानते हो कि कोई भी प्लांट उसकी उसकी स्टेम टिप पे सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन में ऑक्सीजन जो है प्रेजेंट रहता है, और अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो वो एपिकल डोमिनेंस शो करता है जिससे लेचुरल बर्ड्स की ग्रोथ नहीं हो पाती है. और अगर हम ऑक्सीजन मतलब प्लांट को कट कर दें तो लेचुरल बर्ड्स जो की जो ग्रोथ है वो बढ़ जाती है, इससे प्लांट जो है अच्छे से ग्रो करेगा. इसका आंसर है C1. नेक्स्ट क्वेश्चन,
वन साइंटिस्ट कल्टिवेटेड क्लोरोफ्लोरा इन ए सस्पेंशन ऑफ एजोटोबैक्टर एंड इल्यूमिनेटेड दैट कल्चर बाय स्प्लिटिंग लाइट थ्रू द प्रिज्म ही ऑब्जर्व द बैक्टीरिया एक्यूमिनेटली मेनली ग्रो इन द रीजन ऑफ. एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्लेडोफोरा को कल्चर किया था एजोटोबैक्टर के सस्पेंशन में, और उन्होंने इसके ऊपर जब एक प्रिज्म की हेल्प से जब लाइट को डाला था तो उन्होंने देखा कि बैक्टीरिया जो है वो उस सीजन में ग्रो कर रहा है कहाँ पे, जहाँ पे ब्लू एंड रेड लाइट प्रेजेंट होती है, इसका आंसर डी वन. और इस एक्सपेरिमेंट को सबसे पहले परफॉर्म किया था एंगलमैन ने. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ऑर्डर टू इंक्रीज द यील्ड ऑफ शुगर कैन क्रॉप व्हिच ऑफ द फॉलोइंग प्लांट ग्रोथ द रेगुलेटर्स शुड बी स्प्रेड. ऑप्शंस आर एथिलीन, ऑक्सिन, जिब्रेलिंस एंड साइटोकाइनेंस. इसका आंसर है जिब्रेलिंस. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट टाइप ऑफ पॉलिनेशन टेक प्लेस इन वेस्टनेरिया. ऑप्शंस आर पॉलिनेशन ऑकर्स इन सबमर्ज कंडीशन में वाटर, फ्लावर्स एमर्ज अबव सरफेस ऑफ वाटर एंड पॉलिनेशन ऑकर्स बाय इंसेक्ट्स. फ्लावर्स एमर्ज अबव वाटर सरफेस एंड पोलन इज कैरिड बाय विंड. मेल फ्लावर्स आर कैरिड बाय वाटर करेंट्स टू फीमेल फ्लावर्स एंड सरफेस ऑफ वाटर. आंसर इज दी डी वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन विच ऑफ द फॉलोइंग बोथ ऑटोगैमी एंड ग्यूटनोगैमी आर प्रिवेंटेड. ऐसा कौन सी चीज़ है जिसमें ऑटोगैमी एंड ग्यूटनोगैमी दोनों ही नहीं होती हैं. ऑप्शन आर वीट, पपाया, कैस्टर एंड मेस. आंसर इज दी पपाया. नेक्स्ट क्वेश्चन, मेजी प्लासेंटल टाइप विद द एग्जाम्पल. फर्स्ट इज द बेसल. बेसल प्लासेंटेशन कहाँ मिलती है, तो ये हमको मिलती है सनफ्लावर में. आंसर इज द फोर्थ वन. ना एक्जियल. एक्जियल टाइप कहाँ मिलती है, तो एक्जियल टाइप मिलती है चैरोज में. नाउ थर्ड इज द पेरिएटल. पेरिएटल मिलती है कहाँ पे, मस्टर्ड में. लास्ट इज द फ्रिसेंटर, ये मिलती है डायंथस में. आंसर क्या है, आंसर आएगा सी वन, बिकॉज यहाँ पे फर्स्ट का फोर्थ है, सेकंड का सेकंड है, थर्ड का फर्स्ट एंड फोर्थ का थर्ड है. नेक्स्ट क्वेश्चन, ए सेलेक्टेबल मार्कर इज यूज टू हेल्प in eliminating the non-transgenic transforms so that transformants can be regenerated, and if by the gene for a desired trait in an alien organism, select a suitable vector for transformation in a specific crop, make a gene on a chromosome for isolation using restriction enzyme. Iska work kya hai, iska work hota hai to help in eliminating the non-transformants so that transformants can be regenerated. Answer is the first one. Next question, वेस्टर्न गार्ड्स हैव ए लार्ज नंबर ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल स्पीसीज दैट आर नॉट फाउंड एनीवेयर एल्स. ए विच ऑफ द फॉलोइंग टर्म्स विल यू यूज टू आइडेंटिफाई दिस प्लांट्स सच स्पीसीज. ऑप्शंस आर एंडेमिक, वल्नरेबल, थ्रेटेंड एंड कीस्टोन. इसका आंसर एंडेमिक, बिकॉज वेस्टर्न गार्ड्स में लास्ट नंबर में ऐसे प्लांट एनिमल मिलती हैं जो कि कहीं नहीं मिलती हैं, तो ऐसी स्पीसीज को कहा जाता है एंडेमिक, जो कि सिर्फ एक ही पर्टिकुलर स्पेस मतलब जगह पर मिलती हैं. आंसर इज दी एंडेमिक. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट ओजोन इज करेक्ट. ऑप्शंस आर ट्रोपोस्फीयर, ओजोन प्रोटेक्ट अस फ्रॉम रेडिएशन. बिल्कुल रॉन्ग है. स्ट्रेटोस्फीयर ओजोन इज बैड. ट्रोपोस्फीयर ओजोन इज गुड. स्ट्रेटोस्फीयर ओजोन प्रोटेक्ट अस फ्रॉम यू रेडिएशन, ये बिल्कुल सही है, बिकॉज जो ओजोन स्ट्रेटोस्फीयर में प्रेजेंट रहती है वो हमको जाती है हार्मफुल यू रेडिएशन से. नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सप्लोरेशन ऑफ मॉलिक्यूलर जेनेटिक एंड स्पीसीज लेवल डाइवर्सिटी फॉर नोवल प्रोडक्ट ऑफ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इज नॉन एंड बायो पायरेसी, बायो एनर्जेटिक्स, बायो रेमिडिएशन एंड बायो प्रोस्पेक्टिंग. इसे कहा जाता है क्या, तो इसे कहा जाएगा, ऑप्शन क्या यहाँ पर रखे हैं, ऑप्शन कहा जाएगा बायो प्रोस्पेक्टिंग. जब हम एक्सप्लोरेशन करते हैं मॉलिक्यूलर जेनेटिक एंड स्पीसीज लेवल पे, तो उसे कहा जाता है बायो प्रोस्पेक्टिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन इनोवेटिव रेमेडी फॉर प्लास्टिक वेस्ट. प्लास्टिक वेस्ट को कम करने के लिए कौन सी सबसे अच्छी इनोवेटिव रेमेडी है. ऑप्शंस आर बर्निंग इन द एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, बर्निंग 500 एम डीप बिलो सॉइल सरफेस, पॉलीप्लाइन. लास्ट वन इज द इलेक्ट्रोस्टेटिक प्रेसिपिटेटर. सो आंसर इज द इलेक्ट्रोस्टेटिक प्रेसिपिटेटर, बिकॉज ये प्लास्टिक को बहुत ही हाई टेम्परेचर पे बिल्कुल ही मेल्ट कर देता है. नेक्स्ट क्वेश्चन, बिटवीन विच अमंग द फॉलोइंग द रिलेशनशिप इज नॉट एन एग्जांपल ऑफ कमेंसलेशन. ऑप्शंस आर ऑर्चिड एंड ट्री ऑन विच ग्रो. बिल्कुल सही है. सबसे पहले हम जानेंगे कमेंसलेशन होता क्या है. कमेंसलेशन मतलब ये होता है कि जब एक पर्टिकुलर एक ऑर्गेनिज्म को फायदा होता है और दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, ये इसका होता है साइन. तो फर्स्ट बिल्कुल सही है.
सेकेंड क्या है किएटा एग्रीगेट एंड ग्रोजिंग किएटा सी एन एम ओ एंड क्लॉन फिश. लास्ट वन इज द फीमेल वेस्ट एंड फिक स्पीसीज जो कि रॉन्ग है बिकॉज यहाँ पे जो फीमेल वेस्प एंड फिक होता है ये कमेंसलिज्म शो नहीं करते हैं, ये शो करते हैं म्यूचुअलिज्म. बिकॉज फीमेल वेस्प जो है जब वो फिक स्पीसीज के फ्लावर पे बैठता है तो वो अपने एग्स को इसकी जो फिक का जो फ्लावर है उसमें लगा देता है और उसके साथ साथ फिक स्पीसीज को ये पोलन ग्रेन्स भी दे देता है, इसलिए इस ये दोनों जो हैं शो करते हैं म्यूचुअलिज्म. नेक्स्ट क्वेश्चन, If an agricultural field is liberally irrigated for a prolonged time or prolonged period of time, it is likely to face problems of mental toxicity, anxiety, acidity and salinity. अगर long time तक आप कोई agricultural field को लगातार उसमें irrigation कर रहे हो तो वो face करेगा problem of salinity. Next question. Which of the following statement about mutagens is not correct? First क्या यहाँ पर they can be used for biogas, बिल्कुल सही है, इनसे biogas मिलती है. Second क्या they are found in the rumen of cattle and their strata, बिल्कुल सही है. They grow aerobically and break down cellulose rich food. यहाँ बोल रहे हैं कि ये grow करते हैं aerobically, मतलब ये oxygen की presence में grow करते हैं, बिल्कुल wrong है. लास्ट क्या है यहाँ पे दे प्रोड्यूस मीथेन गैस, ये बिल्कुल सही है. इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है सी वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ए मंग बीन रेजिस्टेंस टू येलो मोसेक वायरस एंड पॉटरी मिल्ड्यू वर ब्रॉट अबाउट बाय म्यूटेशनल ब्रीडिंग बाय फोर्टिफिकेशन टिश्यू कल्चर एंड हाइब्रिडाइजेशन सिलेक्शन. आंसर इज द म्यूटेशनल ब्रीडिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन, कोकोआ एल्कलॉइड और कोकीन इज ऑब्टेन फ्रॉम. कोकोआ एल्कलॉइड हमें कहाँ से मिलता है, ऑप्शन आर पेपरम एट्रोपा पेलाडोना एंड इथ्रोसेलम कोका एंड दतुरा. आंसर इज द इथ्रोसेलम कोका. नेक्स्ट क्वेश्चन, अमंग द फ्लोइंग पेयर ऑफ माइक्रोब्स विच पेयर पेयर हैज बोथ द माइक्रोब दैट कैन बी यूज्ड एज बायो फर्टिलाइजर्स. कौन से माइक्रोब्स इनको यूज किया जाता है एज ए बायो फर्टिलाइजर. ऑप्शन आर एस्परगाइलस एंड राइजोफोरा, राइजोबियम एंड राइजोपसम, साइनोबैक्टीरिया एंड राइजोबियम, एस्परगाइलस एंड साइनोबैक्टीरिया. आंसर इज साइनोबैक्टीरिया एंड राइजोबियम. नेक्स्ट क्वेश्चन, गिवन ब्लू आर फोर स्टेटमेंट्स पर्टेनिंग टू सेपरेट ऑफ डीएनए सेगमेंट्स यूजिंग जेल इंटरफेरेंसेस आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स. अब क्या है स्टेटमेंट्स यहाँ पे, तो यहाँ बोल रहे हैं डीएनए इज ए नेगेटिवली चार्ज्ड मॉलिक्यूल एंड सो इट इज लोडेड ऑन जेल टुवर्ड द एनोड टर्मिनल. डीएनए फ्रेगमेंट्स ट्रेवल अलोंग द सर्फेस ऑफ द जेल हूज कॉन्सेंट्रेशन डज नॉट इफेक्ट मूवमेंट ऑफ डीएनए. इस मोलर की साइज ऑफ डीएनए फ्रेगमेंट लार्जर इज डिस्टेंस इट ट्रेवल्स थ्रू. प्योर डीएनए कैन बी विजुलाइज डायरेक्टली बाय एक्सपोजिंग यूवी रेडिएशन. इसका आंसर क्या है, इसका आंसर इज सी वन, बिकॉज सेकेंड थर्ड फोर्थ स्टेटमेंट्स हैं बिल्कुल सही हैं बट फर्स्ट जो है ये रॉन्ग है. नेक्स्ट क्वेश्चन, एन एंजाइम कैटलाइजिंग रिमूवल ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स फ्रॉम द एंड्स ऑफ डीएनए. ऐसा कौन सा एंजाइम है जो डीएनए के एंड से न्यूक्लियोटाइड्स का रिमूवल करता है. ऑप्शंस क्या हैं, डीएनए लाइगेज, एंडोन्यूक्लियस, एक्सोन्यूक्लियस एंड प्रोटीएज. आंसर इज द एक्सोन्यूक्लियस. नेक्स्ट क्वेश्चन, इन आरएनए आई द जीन्स आर साइलेंस यूजिंग आयरन डिफरेंस. में जीन को साइलेंस किया जाता है यूजिंग डबल स्टैंडर्ड आरएनए, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए एंड डबल स्टैंडर्ड डीएनए. तो इसको साइलेंस किया जाता है बाय यूजिंग डबल स्टैंडर्ड आरएनए. ओके गाइस, तो आज का जो वीडियो है यहाँ पे एंड होता है.